देखिए, जो हमारा वॉशिंग मशीन होता है उसमें कभी कभी बहुत आवाज़ आने लगती है, तो उसको हम घर पर कैसे सॉल्व करते हैं इस वीडियो में देखने वाले हैं। पहले वो आवाज़ को आप नोटिस कीजिए। तो चलिए अब इसका सॉल्यूशन भी देख लेते हैं। सबसे पहले आप लोगों को मशीन ऑफ करना पड़ेगा। ऑफ करने के बाद नीचे राइट साइड में लगा ड्रेन पंप का ढक्कन ओपन करना है। उसके अंदर एक फ्लफ फिल्टर लगा होता है जिसको आप लोगों को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाने के बाद ओपन करना है। नीचे कुछ कपड़ा रख लीजिए, थोड़ा बहुत पानी आपके मशीन से बाहर निकलेगा। उसके बाद जब आप लोग अंदर नोटिस करोगे तो ज़रूर कुछ ना कुछ आप लोगों को फंसा मिलेगा। जैसा कि आप लोग इस वीडियो में देख सकते हो, इस वॉशिंग मशीन में 5 रुपए का कॉइन निकला था जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा था। तो यही था आज का हमारा छोटा सा वीडियो। ऐसा कुछ प्रॉब्लम आए तो आप लोग घर पर ही खुद ही सॉल्व कर सकते हो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। चलो फिर अल्लाह हाफिज, फिर मिलेंगे वापिस।